एक जंगल में शिवू नाम का तोता रहा करता था। ये तोता इतना सुंदर था, इतना सुंदर था, देखते ही नजर लग जाती थी। और सुंदर होने के साथ साथ तोता बहुत अमीर था। लेकिन तोते की अभी तक शादी नहीं हुई थी। तोता शादी करने के लिए कोई अच्छी पक्षी को ढूंढ रहा था, लेकिन बेचारे को अभी तक कोई ऐसा मिला ही नहीं जिससे वो शादी कर सके। उसी जंगल में एक रूपा नाम की कबूतरी भी रहा करती थी। रूपा कबूतरी के परिवार में कोई नहीं था। वो बेचारी बिल्कुल अकेली थी। रूपा की एक दोस्त थी जिसका नाम था टोनी चिड़िया। टोनी चिड़िया और रूपा कबूतरी दोनों बहुत अच्छी दोस्त थी। उन दोनों का ही इस दुनिया में कोई नहीं था एक दूसरे के अलावा। इसीलिए वो दोनों ही एक दूसरे की हर सुख दुख में मदद किया करती थी और अपनी खुशी भी एक दूसरे से ही बांटा करती थी। एक दिन रूपा कबूतरी भोजन की तलाश में बहुत दूर निकल जाती है और जब वो भोजन लेकर अपने घर वापस आ रही होती है तो उसे रास्ते में एक चील मिल जाती है। हाँ, वो चील बहुत खतरनाक थी। वो छोटे पक्षियों को देखते ही मार देती थी। अरे अरे कबूतरी, कहाँ जा रही हो तुम? बहन, मुझे जाने दो, मैं भोजन लेने आई थी यहाँ पर। अच्छा, तुम्हें जाने दूं मैं? नहीं नहीं, जो घोटा चील को दिख जाता है वो पक्षी घोटा चील का शिकार बन जाता है। कहीं नहीं जाने दूंगी तुम्हें मैं। बस रूपा कबूतरी पर हमला करने ही वाली होती है, तभी वहां पर वो शिवू तोता आ जाता है और शिवू को देखकर चील अचानक से बोल पड़ती है। अरे, तुम तो शिवू शिवू तोते हो ना? तुम यहाँ क्या कर रहे हो? अरे घोटा चील, तुम? हाँ हाँ, मैं शिवू तोता ही हूँ। मैं इसी जंगल में रहता हूँ। अरे भाई, तुमसे मिले हुए कितने दिन हो गए। मैंने तुम्हारे वहां से जाने के बाद तुम्हें ढूंढने की, तुम्हारा पता लगाने की बहुत कोशिश की, पर मेरे लाख कोशिशों के बावजूद भी मुझे पता नहीं लग पाया कि आखिरकार तुम कहाँ रहते हो। और आज देखो, अचानक से किस्मत ने हमें मिलवा दिया। हाँ हाँ घोटा चील, मैं भी बहुत परेशान था। तुम्हारे अलावा मेरा भी तो कोई नहीं था इस दुनिया में। तुम ही तो थी एक मेरी अच्छी और सच्ची दोस्त। वैसे तुम मुझे बताओ, तुम यहाँ इस कबूतरी को क्यों रोके हुए हो? अरे मुझे भूख लगी थी, इसीलिए मैं इसका शिकार कर रही थी। अरे नहीं नहीं घोटा चील मेरी दोस्त, ये मेरे ही जंगल की कबूतरी है। तुम इसे छोड़ दो, इसे मत खाओ। तुम तो मेरे दोस्त हो। जब मुझे ये पता चल ही गया है कि तुम इसी जंगल में रहते हो, तो मैं इस कबूतरी को क्या, मैं इस जंगल के किसी भी पक्षी को नहीं खाऊंगी। चलो शिवू भाई, अब मैं यहाँ से चलती हूँ। हाँ, लेकिन हम फिर दोबारा मिलेंगे।
और इस बार अगर तुम अपना घर बदलो या किसी और जंगल जाओ तो मुझे अपना पता देते जाना, ताकि मैं तुम्हारे पास आ सकूं तुमसे मिलने। वो चील, वो घोटा चील ऐसा बोलकर वहां से चली जाती है। तभी शिवू रूपा को बोलता है, अरे मुझे ये तो पता है कि तुम मेरे ही जंगल की पक्षी हो, लेकिन तुम्हारा नाम क्या है? तुम कहाँ रहती हो? तुम्हारे परिवार में कौन कौन है? मैं कुछ भी नहीं जानता, बताओ तो जरा मुझे। भाई, मेरा नाम रूपा कबूतरी है और मैं नदी के पास जो घर है ना, उसमें रहती हूँ। वो मेरा ही है और मेरे परिवार में कोई नहीं है। हाँ, लेकिन इस जंगल में मेरी एक दोस्त है, उसका नाम है टोनी चिड़िया। अब वो ही मेरा सब कुछ है। मैं अपना हर सुख और दुख उसी के साथ साझा करती हूँ। अच्छा भाई, अब तुम अपने बारे में भी तो कुछ बताओ। और भाई, तुम्हारी शादी नहीं हुई क्या अभी तक? नहीं नहीं, मैं सोच तो रहा हूँ कोई अच्छी सी पक्षी देखकर शादी कर लूँ, ताकि इस दुनिया में जीने की मुझे भी कोई वजह मिल जाए। लेकिन मुझे कोई अच्छी पक्षी मिल ही नहीं रही है। अच्छा, तो एक काम करो, तुम कल मेरे घर आ जाना। मेरी जो दोस्त है टोनी चिड़िया, वो बहुत सुंदर है, बहुत संस्कारी है। मुझे पक्का विश्वास है वो तुम्हें देखते ही पसंद आ जाएगी, और अगर उससे भी तुम पसंद आ गए तो तुम दोनों शादी कर लेना। अच्छा ठीक है, मैं कल तुम्हारे घर आता हूँ, तुम टोनी को बता देना। शिवू रूपा को ये बोलकर वहां से उड़ जाता है। रूपा भी अपने घर चली जाती है। रूपा अपने घर जाने के बाद टोनी को अपने घर बुलाती है और टोनी से बोलती है, मैं जब आज भोजन लेकर लौट रही थी तो मुझे रास्ते में एक खूंखार चील मिल गई, जिसने मेरा रास्ता रोक लिया। वो तो मुझे मारने ही वाली थी। तभी वहां पर एक तोता आया जिसका नाम था शिवू। उसने मुझे बचा लिया। अच्छा, तो तोते ने तुम्हें बचा लिया? हाँ हाँ, और आगे तो सुनो अभी मेरी बात। वो तोता बहुत अच्छा है, बहुत अमीर भी है, और उसकी अभी तक शादी भी नहीं हुई है। वो एक अच्छी पक्षी की तलाश कर रहा है शादी करने के लिए। मैंने कल उसे अपने घर बुलाया है तुमसे मिलवाने के लिए, क्योंकि मैंने उसे बता दिया कि मेरी एक दोस्त है, वो बहुत सुंदर है और बहुत अच्छी पक्षी है, इसलिए वो कल आ रहा है। तुम भी कल सुबह सुबह टाइम से मेरे घर पहुंच जाना। अगली सुबह शिवू रूपा के घर आ जाता है और वहां टोनी चिड़िया भी होती है। अरे रूपा, ये तो तुमने जैसा बोला था कि तुम्हारी दोस्त बहुत सुंदर है, ये तो बिल्कुल वैसी ही है। मुझे तो देखते ही पसंद आ गई। मैं तो भाई तैयार हूँ शादी के लिए। इतनी अच्छी चिड़िया को अब जाने नहीं दूंगा हाथ से। हाँ, लेकिन तुम अपनी दोस्त को पूछ लो, क्या वो भी तैयार है? हाँ हाँ, मैं भी तैयार हूँ, क्योंकि आप भी बहुत सुंदर हैं और आपके अंदर वो सारे गुण हैं जो मुझे चाहिए थे। चिड़िया और तोता,
दोनों शादी के लिए तैयार हो जाते हैं और उन दोनों की शादी हो जाती है और अब वो दोनों अपनी जिंदगी हंसी खुशी से जीने लगते हैं।